concept videos you are doing, sir, basically the message which I sent, so I hope you remember, if you can recollect the discussion which I had when, you know, I got this opportunity to visit in New Delhi, that I took you to the BPR&D and NCRB. Yes. Sir, what I think, see, while a lot of things are happening, and I'm sure, you know, a lot of people working should I intervene here? Now, yes. This is absolutely personal initiative of Maitri Saran Group. Kyunki I have come to firmly believe, being a part of the system for so many years, कि ये गवर्नमेंट जो है ये काले अंग्रेजों की गवर्नमेंट है. दे आर इलेक्टेड बाय अस बट दे आर हैविंग देयर ओन एजेंडा. देयर सोल पर्पज इज टू कम इन टू द पावर एंड दे आर नॉट चेंजिंग एनीथिंग विच इज वाज क्रिएटेड बाय इंग्लिश टू एक्सप्लॉइट यू. एब्सोल्युटली वी आर हैविंग द सेम रूल्स, सेम काइंड ऑफ एक्ट्स which were governed or made by the English for their running their own empire, whether it is police of the, which is governed by the police act of the 1861 or income tax or whatever. Rather, the rules are being made more and more complicated so that this machinery can say anybody, you are bloody thief, you are chore. Right. मतलब आपको चोर बनाना. I have a very recent experience here. So as you know that, you know, the corona, a lot of damage has happened to various middle class and lower middle class and even all kind of families. It is not a conspiracy when it was scientifically verified that lemon juice can kill coronavirus. Why energy was not injected to do the experiment? Say very simple what I said. That I have taken the positive sample, I put a drop of lemon juice in that and it destroyed RNA structure. Right? All labs of the whole India is connected through the software with the your ICMR, right? Yeah. I spoke to the Dr. Pandya, who is chief of the corona in ICMR. Instead of, I just requested him, you please issue the message to all your laboratories that positive sample should be subjected to the lemon juice, right? And that will be destroying and the result will be the same. So lacks of the positive results, which should be good enough to be published as a research work. Say if you are having a 4 lakh sample a day, so you will be having the 4 lakh samples and outputs with you in next 15 minutes or after a day, right? Right. Now let's talk of the clinical aspect of clinic aspects in the n number of the things, and 500 plus 536 or so, they were done by the my team under that Chaurasia, right? And in which that large number of the people, journalists, NDTV, everybody was there, right? And they were having very difficult situation, having very low oxygen level. Within 2 to 3 days, all of them, they recovered. Right? Now, corona cannot be killed in 3 days. Sorry, corona would be there because period is at least 14 days. Right? So, if you came out of it within 3 days and you tested negative, it means corona has been killed. So now we are having two reports. Number one, scientific report. Another is the clinical fact also. इसके बावजूद भी ये कितना दुष्ट देश है. नहीं करते हैं. नहीं नहीं करते हैं. ये कितना दुष्ट देश है कि जहां पर की मुफ्त की चीजें, जिसमें कोई मिलावट संभव नहीं है, जिसकी कोई प्रोसेसिंग नहीं चाहिए, और जो आपकी इम्यूनिटी का यूज नहीं कर रहा है. आप कोई भी वैक्सीनेशन मजेदार देखो इसको जस्ट मैं कंप्लीट कर रहा हूँ विदिन अ सेकंड. देखिए बाकी सब चीजों में यू आर यूजिंग योर इम्यूनिटी, चाहे आप जो भी दवा ले रहे हो, दैट गोज टू द योर इम्यूनिटी सिस्टम. और उसके तीन रूट होते हैं. एक रूट होता है
थ्रो डाइजेशन जो अपन खाते पीते हैं, ठीक है ना। दूसरा रूट होता है इंट्रावीनस जिसमें हम ब्लड के स्ट्रीम के थ्रू दवा अंदर भेजते हैं, और तीसरा होता है इंटर मस्कुलर, राइट, जहां पे हम या मस्कुलर जिसको कहते हैं, इट मीन्स हम मसल्स के माध्यम से वो दवा को अंदर भेज रहे हैं, वो फैलती है और आपकी इम्यूनिटी का यूज करके इट विल डू द इंटेंडेड आउटपुट, राइट। लेमन जूस कहीं पे आपकी इम्यूनिटी का यूज नहीं कर रहा है। द मोमेंट इट इज कमिंग इन टू द कॉन्टेक्ट ऑफ द कोरोना वायरस इट इज जस्ट डिस्ट्रॉइंग इट, राइट। देन जो है आपका वो एपिग्लाइटस को प्रोवोक करके जो लंग्स के अंदर भी कोरोना लोड है उसको कम कर दे रहा है। फिर पानी में आपने दो निगुट निचोड़ दिए और उसकी भाप ली तो रिसेप्टर पे कोरोना बैठा हुआ उसको भी मार दिया, राइट। अब 1-2% कोरोना यदि कहीं बचा हुआ सेल वेल के अंदर तो वो आपकी इम्यूनिटी ही हैंडल कर लेगी उसे। अब आप ये बताइए कि इन दूसरी सिचुएशन में आप देखिए हर दिन अलग अलग वेरियंट्स आ रहे हैं, आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, क्योंकि जब आप कम हो जा रहे हैं तो आप में लोगों को छटपटाहट नहीं दिख रही है कि कोरोना इज वैनिशिंग। आप मालूम नहीं आप वो छटपटाहट महसूस कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, मैं वो छटपटाहट महसूस कर रहा हूँ। मेडिकल फ्रेटर्निटी में बड़ा अनरेस्ट है कि ये कोरोना कैसे वापस चला गया, इसके कुछ वेरियंट लाए जाए। सर ये कॉन्स्पिरेसी जैसा लग रहा है सर। इट इज, आप ये बताइए। Now let me ask you the another dimension of it. That dimension is about the financial consequences. तो जो financial consequences आपने दिया, जो आपने दवा बिल पे किए, वो तो सब नालायकी वाला ही काम हुआ। क्योंकि जब आपका वायरस मरना नहीं था तो आपने भर भर के एंटीबायोटिक क्यों दिए? कोई आपके बदन में कोई ऑपरेशन हुआ था क्या? एंटीबायोटिक should have been given? नहीं, एंटीबायोटिक का मतलब है कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा, राइट। अभी तो आपका इन्फेक्शन वायरस का है और वायरस कैन नॉट बी किल्ड बाय द एंटीबायोटिक, तो ये भर भर के बैक्टीरिया एंटीबायोटिक क्यों दिए जा रहे हैं? सर मैं तो मैं और जो है अल्टीमेट जस्ट थर्ड पॉइंट जब आपका जो है कोरोना वायरस जो है से लड़ने की आपके पास कोई दवा नहीं है तो कौन लड़ रहा है कोरोना वायरस से? आपकी इम्यूनिटी। Steroid is well known to sleep your make to sleep your own वो तो आप फिर आपका खुद का रेजिस्टेंस और सब आपका वो खुद करिए आपने किल सुला दिया तो इसका मतलब है कि यू आर मेकिंग इट श्योर दैट कोरोना वायरस शुड हैव द एनरोड वेयर एवर इट वॉन्ट टू गो, राइट, बिकॉज आपकी इम्यूनिटी तो सो गई है। सर ये मैंने कहां पे महसूस किया मैं बताऊं सर? मेरी जब तबियत खराब हुई सिटी स्कैन के अंदर पैचेस आए मेरे को और 25% उन्होंने कहा कि आप 25% इन्फेक्टेड लंग्स इन्वॉल्वमेंट है। तो सर हुआ क्या कि मैं घबरा गया और घबराहट के दौरान क्या हुआ कि धीरे धीरे मेरी स्थिति और खराब होने लगी। तो डॉक्टर जो थे उन्होंने मेरे को बोला और मुझे कोई रेमडेसिविर वगैरह कुछ भी नहीं दिए गए हैं। मुझे मेरी फैमिली में जो एमफार्मा गोल्ड मेडलिस्ट थे उन्होंने कहा कि गौरव आपको कोई दवाई की जरूरत नहीं है, खुद ब खुद ठीक होएगा। तो मैंने बोला कि अच्छा ठीक है। तो उन्होंने मुझे वो जो स्टीम लेते हैं वो और एग्जैक्टली जो आप लेमन का बोल रहे हैं ना सर, ये मुझे उन्होंने ना विटामिन सी और लेमन की डाइट भी बनाने के लिए बोला आप लेमन जूस भी पियो कोई दिक्कत नहीं है। इंडीड उन्होंने कहा कि अगर आप जिस जरूरत ही करते हो ना उसमें भी लेमन ड्रॉप डाल के कर लो कोई दिक्कत नहीं है। सर मैंने है ना वो किया एंड आई एम टेलिंग यू सर मेरी हेल्थ मतलब मैं एक सिचुएशन पे कॉलेप्स होने जैसी सिचुएशन में चला गया था बट मैंने ये देखा कि वो रिकवरी आफ्टर सर्टेन टाइम खुद ब खुद आती है और वो बॉडी की इम्यूनिटी से ही आई। और सर मैंने जिन लोगों को ये जो ये तो आपने तब किया जब आपने नाक के माध्यम से इसे नहीं डाला है। यदि आपने 3-3 ड्रॉप नाक के माध्यम से डाल ली होती तो आपका कोरोना वायरस तो अपर रेस्पिरेटरी एरिया में ही इनक्यूबेट होता है तो अपर रेस्पिरेटरी एरिया के कोरोना वायरस को इंक्लूडिंग नाक वाक गले वाले का सबका वो पहले ही मार देता, राइट। बिकॉज आप जो है ना नींबू का जूस जो पी रहे हैं गवर्नमेंट मेडिकल वाले ना ये क्या गलती कर रहे हैं मालूम है? जैसे कोरोना डिटेक्ट होता है ना तो ये जो नाक के थ्रू जो लेमन जूस से जो क्लीनिंग करवाना चाहिए ये वो नहीं करवा रहे सर। अगर ये वो करवाएंगे वो तो मान ही नहीं रहे हैं ना। देखो यदि वो ये करा देंगे तो आपके
दो रुपए में एक रुपए में आपका जो ना करोना मर गया तो उनका बिजनेस मर गया तो उनके लिए, तो देखो उनके लिए आपकी मौत मायने नहीं रखती है। आपके एक परिवार के चार चार पांच पांच लोग मर जाए, इन दुष्टों को कोई फर्क नहीं पड़ता है सर। इनको तो अपना बिजनेस की पड़ी हुई है ना सर। मुझे 1.5 लाख रुपए का जो बिल बना के दिया घर पे ही ट्रीटमेंट का डॉक्टर ने, वो मेडिसिन जितनी भी लगाई गई ना वो सारी बॉटल्स मैंने संभाल के रखी थी। मैंने उन सबके नाम नोट किए और मार्केट में जाके प्राइस सब पता की। सर वो ऑर्डिनरी जो ग्लूकोज नहीं होता है सर, तो वीकनेस आती है सर, बॉडी में वीकनेस तो आएगी, तो जो बॉडी में वीकनेस थी ना सर, सारी की सारी ग्लूकोज बॉटल दी गई। हार्डली यू नो मेरे को लगता है वो 1000-1500 रुपए से ज्यादा का टोटल मटेरियल नहीं था। एंड अभी मैं कुछ कह नहीं सकता हालांकि डॉक्टर को, या कहना नहीं चाहता कि भाई आपने मुझे क्या मेडिसिन लगाई। और सर उस समय सिचुएशन ऐसी थी, हर व्यक्ति को जो भाव में जो मेडिसिन लगा दे रहे नहीं, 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 मेरा तो ये कहना है कि यदि उसका भाव है, आपको सूची बना के कि आपने ये इसके रेट बनाए हैं, वी वुड लाइक टू कंफ्रंट यू टू एक्सप्लेन द सिचुएशन। मतलब कायदे से करना चाहिए, बल्कि मैं तो कह रहा हूँ ये केस लगाया जाए। नहीं सर, पर पैसा भी कैसे ले रहे हैं आपको पता है ना, आप हंसेंगे सर इस बात पे। आप अगर बोलेंगे ना जाके कि मैं कार्ड से पेमेंट करूंगा या मैं चेक से पेमेंट करूंगा, तो आपको कहा जाएगा कि चेक से पेमेंट स्वीकार करने की हमारे पास अभी फैसिलिटी नहीं है, अभी रश बहुत ज्यादा है। तो अगर आपके पास कैश है सर, मुझसे कैश लिया गया है सर, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको बिल दिया ना। नहीं कोई बिल नहीं सर, आपको पता है सिटी स्कैन मेरा किया गया है, मेरे पास कोई बिल नहीं है। आज की तारीख में अगर मुझे कोई बोलेगा ना कि आपको कोरोना हुआ था, इसकी क्या प्रमाण है सर, मेरे पास कोई भी चीज नहीं है, कोई एविडेंस नहीं है। क्यों, आपका जो उन्होंने वो किया होगा सिटी क्या ना, वो क्या कहते हैं सर, आपको पता है जो सिटी स्कैन कंपनी ने, जिस कंपनी पैथोलॉजी ने रिपोर्ट की है ना सर, उसमें सिर्फ रिपोर्ट है ना, ऊपर पैथोलॉजी का नाम लिखा है, ना ही नीचे कोई साइन। एक कागज का सिंपल जो टोकन होता है उसके ऊपर 3000 रुपए लेते हैं कैश में और करते हैं सर। हालांकि वो शिवानी डायग्नोस्टिक वाले ने किया है, लेकिन सर फनी चीज यह है कि कोई भी वो क्लू नहीं छोड़ रहे हैं कि ये यहाँ से हुआ है। बस वो इतना सा पेपर के ऊपर जैसे लिख नहीं देते, वो लिख के दे दे रहे हैं या प्रिंट करके दे दे रहे हैं। मतलब अभी प्रिंट आउट के ऊपर जो आप समझिए ना, कंपनी का नाम नहीं है या पैथोलॉजी का नाम नहीं है। नहीं, लेकिन ये तो आपके बात है, बाकी सब लोगों को तो मिल ही रहा है ना, हो सकता है इंदौर में कोई बदमाशी कर रहा हो, लेकिन ऐसा तो है नहीं कि प्रिस्क्रिप्शन नहीं मिले, ऐसा तो है नहीं कि पेमेंट नहीं हुआ, और ऐसा भी नहीं है कि कार्ड से पेमेंट नहीं हुआ। नहीं, आई एम सेइंग सर, आई एम सेइंग नहीं, दिस इज योर एक्सपीरियंस, बट दैट इज, आई डोंट थिंक दैट इज यूनिवर्सल एक्सपीरियंस। नहीं, 90% ऑफ द सिचुएशन इज लाइक दिस, 10% आर ऑन बिल। तो फिर ये 100% घपला दिखा रहा है सर। मैं कह रहा हूँ आप अभी सर, चलिए मैंने आपको ये फैक्ट दिया ना, अभी अपन अभी बैलेंस शीट सब फाइल करेंगे, बराबर है, कोरोना के बाद की। सर इसको इन्वेस्टिगेट करने का सबसे मजेदार चीज बताता हूँ, 2 साल की जितने भी अस्पतालों की बैलेंस शीट आएगी कोरोना काल के पहले से, तो वो फिर उसको बताएंगे ही नहीं ना, वो कैश को शो ही नहीं करेंगे सर। मैं यही तो कह रहा हूँ सर, अगर कोरोना इतना बड़ा हुआ तो उसके अंदर दिखना चाहिए कैश, बराबर, कि इतने ट्रांजेक्शन हुए। अगर बैलेंस शीट के अंदर ट्रांजेक्शन नहीं आएंगे तो आप समझ सकते हैं कि ये 100% नहीं आएंगे ना, जब उन्होंने आपसे कैश लिया है, वो तो इसीलिए लिया है कि नंबर 2 में काम हो। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ सर, बैलेंस शीट अभी डॉक्टरों की आएगी, बराबर, सारे डॉक्टर मेडिकल प्रैक्टिशनर्स अपनी बैलेंस शीट फाइल करेंगे, इनकम फाइल करेंगे। ये इनकम का डेटा अगर हमने कलेक्ट किया, ओके, और हमने इसको पास्ट डेटा से एनालाइज किया, प्री कोरोना पीरियड से, तो इसमें जंप आना चाहिए क्योंकि डॉक्टरों की इनकम बढ़ी थी, राइट? नहीं नहीं, हॉस्पिटल देखिए, जंप देखिए, उनकी इनकम तो बढ़ी है 100 गुना। हाँ, इसमें 10-20% का इजाफा बता दें। हाँ सर, यही तो कैच है ना सर, इसका मतलब ये है। नहीं नहीं, आप इस कैच में अपनी एनर्जी क्यों खर्च कर रहे हैं, जब इस कैच से आप कुछ कर ही नहीं सकते हो, कुछ हासिल नहीं कर सकते हो, जिस किसके पास लेके जाओगे वो आपकी क्यों सुनेगा, जब सभी स्टेट्स में सम्मिलित हैं। नहीं, हाँ। ये बताओ यार, तुमको तो हमने इतने सारे वीडियो जारी किए, इतना सब किया, PIV ने जो है ना कोरोना को नकली बता दिया, कोरोना का जो जयदीप भटनागर है वो कहता है कि एक टीचर मर गया है, हमने कहा कि एक भी टीचर, वो भी नहीं मरा है, वो भी लो ब्लड प्रेशर के कारण मरा है, जो कर्नाटक का टीचर है, यहाँ आपका एक आदमी नहीं मरा है और 10,000 लोग मारे हैं, तो ये तो पूरी सिस्टम की दुष्टता है ना। आप ये बताओ कि यदि जो लेमन जूस का मैंने एक्सपेरिमेंट किया और ये बताया कि ऐसे किया, राइट, और लेमन जूस आपके आने वाले सभी वेरियंट को मार सकेगा,
आज अभी जो है वो नहीं, आने वाले भी, क्योंकि बड़ी सिंपल सी बात है, ये तो ब्रह्मास्त्र है राइट, इसका एक छोटा इसका छोटा सा माइक्रो एलिमेंट कोरोना को उड़ाने के लिए और डिस्ट्रॉइंग इट बियॉन्ड रिकॉग्निशन, इट इज डिस्ट्रॉइंग आरएनए स्ट्रक्चर। सर मेरे को इंडियन कस्टम्स के डायरेक्टर बॉम्बे जो हुआ करते थे, तो मैं बॉम्बे में था, उन्होंने मुझे बताया था कि गौरव आपको याद है सूरत में फ्लैग फैला था, और मैंने उनसे कहा कि जी सर मुझे पता है और बहुत भयावह था। बोले आपको पता है बहुत भयावह था? बोले मेरे पास एविडेंस फैक्ट्स है कि सूरत प्लेग फैलने के ठीक पहले वो दवाइयां कंट्री में इम्पोर्ट की गई थी जो प्लेग को काउंटर करती, या वो केमिकल्स बुलाए गए थे जो प्लेग से फाइट करने के लिए जरूरी थे। सर ये सब है ना आर्टिफिशियली, मतलब ये इन्होंने बहुत बड़ा गेम क्रिएट किया है। नहीं, इसमें यदि आप सर्विस करना चाहते हैं तो इसका आरटीआई में ये जानकारियां लो और उसको एक प्रोफेशनल से उस पर आर्टिकल लिखाओ, एविडेंस कराओ, और यदि कोई पीआईएल लग सकती तो पीआईएल लगाओ। देखो यदि देखो इस देश को कुत्ते ने काट खाया है तो इस देश को 14 इंजेक्शन लगाना पड़ेंगे। अभी सर कल है ना जो स्कूल का मामला चल रहा है, तो रिकेट्स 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 ही कहते हैं ना, रिकेट क्या कहते हैं, रिकेट्स हो जाएगा। सर ये जो है ना, ये अभी स्कूलों के को खोलने का मामला चल रहा है, तो इसको मैं यहाँ से इंदौर में लीड कर रहा था, अपर कलेक्टर सबसे बात हो गई जिला।